कितनी खूबसूरत है फिदा दीदार पे तेरे। तू इतनी खूबसूरत है फिदा दीदार पे तेरे। मुकम्मल इश्क हो मेरा जरा सा प्यार तो दे दे। पलक कदमों पे आ झुके हसी लम्हात वो दे दे। तेरे संग भीग जाऊं मैं कभी बरसात वो दे दे। तेरे बिना जीना पड़े वो पल मुझे ना दे। तू इतनी खूबसूरत है फिदा दीदार पे तेरे। Hi, I love singing. आपकी आवाज बहुत अच्छी है। आपका नाम? प्रशांत। अरे रुई, तुम ये किससे हाथ मिला ली? तुम्हें पता है ना ये एक झाड़ू वाला है। अब चलो घर जाके नहाना पड़ेगा। झाड़ू वाला है तो क्या हुआ, मैं ये सब नहीं मानती। प्रशांत, मैं आपको म्यूजिक डायरेक्टर बिमल चक्रवर्ती का एड्रेस देती हूँ। हाँ, आप उनको जाके बस मेरा नाम बता देना, वो जरूर आपकी हेल्प करेंगे। दुआ में मेरी नाम तेरा रहा, जुबां पे मेरी जिक्र तेरा, फिक्र तेरी हर घड़ी दिल में मेरे। पलक कदमों पे कहाँ जा रहे हैं? बिमल चक्रवर्ती जी का स्टूडियो यही है ना? हाँ यही है। क्या काम है? मैं सिंगिंग करता हूँ, मुझे मिलना है उनसे। तू अभी नहीं मिल सकता उनसे, जा इधर से। अरे बोलो ना, जा इधर से। ना जीना पड़े तुम्हारे जैसा लोग झाड़ू ही लगा सकता है, सिंगिंग नहीं कर सकता। इतनी खूबसूरत है फिदा दीदार पे तेरे। चल दोबारा मत दिखना इधर। इश्क की दास्तां जुदा है मेरी, तू ही दोनों जहां बाखुदा है मेरी। यार मेरे सिर्फ तेरी तिश्नगी। अरे बोलो ना, जा इधर से। मेरे फलक तुम्हारे जैसे लोग झाड़ू ही लगा सकता है, सिंगिंग नहीं कर सकता। सी लम्हात वो दे दे, तेरे संग भीग जाऊं मैं कभी बरसात वो दे दे। तेरे बिना जीना पड़े वो पल मुझे ना दे। तू इतनी खूबसूरत है फिदा दीदार पे तेरे। मुकम्मल इश्क हो मेरा जरा सा प्यार तो दे दे। पलक कदमों पे आ झुके हसी लम्हात वो। अब थोड़ा मुझे गाके सुनाए ना। बरसात वो दे दे, तेरे बिना जीना पड़े वो पल मुझे ना दे। तू इतनी खूबसूरत है फिदा दीदार पे तेरे। मुकम्मल इश्क हो मेरा जरा सा वाओ तो दे दे। एक्सीलेंट, झुके मुझे ऐसे ही सिंगर की तलाश थी। दे दे, और मैं आपको सर जरूर काम करूंगा। बरसात वो दे दे, तेरे बिना जीना पड़े वो पल मुझे ना दे। तू इतनी खूबसूरत है फिदा दीदार पे तेरे। शामिल रहा दुआ में मेरी,
जिक्र तेरा फिक्र तेरी हर घड़ी दिल में मेरे पलक कदमों पे आ झुके हसी लम्हा तू दे दे तेरे संग भीग जाऊं मैं कभी बरसात वो दे दे तेरे बिना जीना पड़े वो पल मुझे ना दे तू इतनी खूबसूरत है भगवान आपने मुझे इस धरती पर जन्म तो दे दिया पर इस समाज में बैठने के काबिल क्यों नहीं बनाया क्योंकि वो चाहते हैं तुम अपनी काबिलियत खुद लोगों के सामने लाओ उन्होंने तुम्हें हुनर दिया है इस हुनर से तुम लोगों के मुंह बंद कर दो नहीं नहीं इसमें आपकी कोई गलती नहीं है जुदा है मेरी तू ही दोनों जहां खुदा है मेरी यार मेरे सिर्फ तेरी तुमने मुझे समाज के सामने बेइज्जत करके रखा है तुम्हें अपना यार बनाने के लिए एक झाड़ू वाला ही मिला था कभी बरसात वो पापा पहले तो ये मेरा दोस्त थे और दूसरा ये झाड़ू वाला का जो छूत का शब्द है ये आपने और आपके समाज ने बनाया है भगवान ने नहीं जब भगवान ने इसको हम सब की तरह एक समान बनाया है तो समझ में क्यों नहीं जब ये यहाँ आके भगवान के सामने आरती कर सकता है उन्हें छू सकता है तो फिर कैसे छू रूही बेटा तुम सही कह रही हो मुझे माफ कर दो बेटा तुम भी मुझे माफ कर दो बेटा तेरे तू इतनी खूबसूरत है फिदा दीदार पे तेरे